जनता पक्षाने राज्यसभेची मला उमेदवारी घोषित केल्याबद्दल मी देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्रजी मोदी देशाचे गृहमंत्री अमित भाई शहा त्याचबरोबर जे पी नड्डा जे भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आहेत राज्याचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र जी आणि महाराष्ट्र भाजपाचे अध्यक्ष श्री बावनकुळे यांचे मनपूर्वक आभार मानतो की मायासारख्या नौख्यात म्हणाऱ्या म्हणजे त्या पक्षामध्ये गेल्यानंतर ताबडतोब ही जबाबदारी माझ्यावर त्यांनी सोपवली हा माझ्यावर टाकलेला फार मोठा विश्वास आहे असं माझं व्यक्तिगत मत आहे आणि त्या विश्वासाला मी सार्थक ठरेन भाजपाचं सा काम या राज्यामध्ये अधिक वाढेल वाढवण्यासाठी माझ्याकडून संपूर्ण सहकार्याने मदत आणि मेहनत निश्चित मी घेईन आणि महाराष्ट्राचे प्रश्न महाराष्ट्रातले विकासात्मक ज्या कल्पना आम्हा सर्वांच्या आहेत जनसामान्याच्या आहेत त्या राज्यसभेच्या सभागृहाच्या माध्यमातून निश्चित केंद्र सरकारच्या समोर आणून त्याच्यावर न्याय निश्चित मिळेल याबद्दल मला खात्री आहे आणि त्यामुळे या त्यांनी जो विश्वास माझ्यावर व्यक्त केला आणि ताबडतोब ही जबाबदारी राज्यसभेची उमेदवारी देऊन जी या ठिकाणी व्यक्त केलेली आहे त्या माझे शब्द अपूरे पड़ती है पड़ता है मैं मना पास धन्यवाद व्यक्त करतो आज राज, आज भाजपा की राज्यसभा की उम्मीदवारों की घोषणा अभी हुई है और मुझे खुशी है कि आज भाजपा के इस लिस्ट में मुझे यहाँ पर स्थान मिला है उम्मीदवारी देकर इस चुनाव में मुझे उतारा गया है इसलिए मैं देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी देश के गृहमंत्री अमित शाह जी राष्ट्रीय अध्यक्ष भाजपा के श्री जेपी नड्डा जी और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी और महाराष्ट्र भाजपा के अध्यक्ष श्री बावनपुड़े जी इन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि मेरे जैसे व्यक्ति को तुरंत उन्होंने एक ताकत देने के हिसाब से काम करवाने के हिसाब से मुझे राज्य राज्यसभा में उन्होंने मुझे, मुझे मौका काम करने का यहाँ पर इरादा उनका घोषित किया है और मैं भी मेरी तरफ से जो भी अनुभव आज मुझे है राज्य के प्रशासन में मैं पहले भी सांसद रह चुका हूँ लोकसभा में दो बार उसका पूरा फायदा भाजपा को और खास करके जो देश की जनता की अपेक्षाएं हैं उनका आवाज बुलंद करने के लिए निश्चित तौर पर सभागृह में हाउस में उठाऊंगा और मुझे पूरी उम्मीद है एक सरकार भाजपा की आज है कल भी रहेगी और उस सरकार के द्वारा लोगों के जो अपेक्षाएं हैं उनको पूरा करने में मुझे कामयाबी मिलेगी ऐसे में अपेक्षा करता हूं, इसलिए मैं सभी श्रेष्ठी जो भाजपा की उनका आभार व्यक्त करता हूं। टुडे द लिस्ट ऑफ द राज्यसभा कैंडिडेट्स ऑफ द भारतीय जनता पार्टी हैज बिन एज द Candidate for the BJP uh, in Maharashtra. Uh, I thank the uh, countries, uh, the Prime Minister of India, Narendra Modi, uh, Sri Amit Bhai Shah, the Home Minister of India, at the same time, the National President of the BJP, Mr. J.P. Nadda, Deputy CM of Maharashtra, Devendra Fandaviji, and Maharashtra Bhajapa uh, President, Sri Bhavan who have been instrumental and uh, getting my name approved for the important uh, assignment. I feel this is uh, uh, the faith this they have uh, put on me, uh, the opportunity they have given me and uh, newcomer the newcomer for me as a person like me joining just recently the BJP. I think it's uh, more of a faith more of a uh, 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 from these uh, from the BJP side that they have the thing that I'm capable and that's why they have entrusted this responsible to me. And uh, I'm sure that, uh, with this uh, sort of faith they have reposed in me, I'll be able to effectively function as a member of the Rajya Sabha at the center, uh, raise the issues of the common man, uh, in the, in the center. And with today's BGP government in Maharashtra and definitely, and in, in country, and definitely in the coming times, we'll see that we have the BGP government again in, in the center. We'll be carrying, we'll be able to implement the, uh, the issues raised. <coughs> आ, राज्य सभा की उम्मीदवार किस तरीके से देखते हैं खास करके आपके आधी के बाद जो मराठवाड़ा रीजन है वो तो कितना स्ट्रॉन्ग हुआ देखिये मैं समझता हूँ सिर्फ मराठवाडा यानी नांदेड़ की भी जो बैकलॉग समझूंगा पोलिटिकल बैकलॉग बीजेपी का वो आज इस फैसले से निश्चित तौर पर एक बोनस के रूप में मिला है नांदेड़ से दो सांसदों को यहां पर अपॉर्चुनिटी मिली है राज्यसभा में एक हमारे साथी है गोपछेड़े जो भी नांदेड़ से बिलोंग करते हैं और भाजपा के डॉक्टर सेल के वो प्रमुख है महाराष्ट्र के है। तो उनको भी घोषित किया गया है वो भी नांदेड़ से बिलोंग करते हैं तो मुझे खुशी है कि नांदेड़ दूध शर्कर आयोग जिसे कहते हैं कि दूध के साथ शक्कर भी मिलावट दोनों हो गई है और दोनों मिलने के बाद लगता है खुशी का मौका है कि बड़े दिनों के बाद को दो सांसद राज्यसभा में जाने का मौका बड़े दिनों के बाद मिला है और अभी आने वाला समय भी लोकसभा का सांसद भी नांदेड़ में तो भाजपा का ही होगा इसके तीन सांसद नांदेड़ देगा ऐसे में उम्मीद करता हूँ राजकारणातील प्रत्येक अचूक बातमीचे सर्वात आधी अपडेट्स मिळवण्यासाठी नामाच्या ना सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका